वेलकम दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो पर। दोस्तों मेरे पास में ये बजाज पल्सर 220 बाइक आई हुई है और कस्टमर ने रिसेंटली इस बाइक का फुल फ्लैश में इंजन का काम कराया हुआ था, जिसमें काफ़ी उसका खर्च हुआ, पर इसका इंजन फेल हो गया। तो बात करेंगे दो टाइप से कि यार आखिर इंजन फेल हुआ क्यों और किन कारणों से इंजन फेल हो जाता है। हेड और सिलेंडर इसका ओपन होने वाला है क्योंकि इस बाइक में यहाँ पे ऑयल का लीकेज की समस्या है। दूसरा चीज़ यहाँ पे इसका कंप्रेसर लीकेज हो रहा है। तो इसका जब हम इसका हेड खोलेंगे तो प्रॉपर फॉल्ट तक हम पहुंच जाएंगे। पेचकस के मदद से इसे ऊपर उठाना है इस तरीके से, और यहाँ मिल जाएगा आपका फॉल्ट कि यहाँ पे क्या फॉल्ट हुआ है। देखो ये हेड का गैस्केट है ये, और ये पूरी तरीके से जल चुका है। ये निकाले से बाहर यहाँ पे आप देखेंगे तो इसका कंप्रेसर इस जगह से पूरा लीकेज हो रहा था, ये यहाँ पे। बाकी ये एरिया में बिल्कुल क्लियर है, ये यहाँ तक क्लियर है, पर यहाँ से ये पूरा लीकेज हो रहा था। ये इसका सिलेंडर भी ओपन करेंगे आपको यहाँ पे बिल्कुल क्लियर आपको मैं दिखाऊंगा कि आप बॉन्ड यूज करते हैं तो क्या होता है। देखो मैं इसका सिलेंडर बाहर निकालता हूँ। पहले ये सिलेंडर बाहर निकला, अब आप देखेंगे तो ये सिलेंडर देखो प्रॉपर तरीके से नया फिटिंग किया गया है। ये नया सिलेंडर है, बिल्कुल बॉन्ड का यूज किया गया है। ये पैकिंग है, जब बॉन्ड और ये पैकिंग के बीच का एरिया में जब बॉन्ड जाता है उस समय में क्या होता है, ये पैकिंग बाहर निकल आता है। तो इसका पैकिंग निकालो। तो मेन चीज़ गलती हुई है सिर्फ बॉन्ड लगाने से। बॉन्ड आप लगाते हैं तो इस तरीके से प्रॉब्लम आएगी। देखो ये पूरा यहाँ पे ख़त्म हो गया है इसका, ये पैकिंग यहाँ के एरिया से पूरा आउट हो गया है। तो आप बॉन्ड लगाते हैं तो ये ऐसा बॉन्ड ना लगाएं कि यार ये पैकिंग ही बर्बाद हो जाए कुछ समय बाद। देखो पिस्टन को कोई डैमेज नहीं है इसमें। यहाँ पे हम बात करेंगे कि आखिर गैस्केट जल क्यों जाता है। जैसे कि इस बाइक में इसका गैस्केट जल चुका है, तो मैं 4 ऐसे चीज़ें बताऊँगा जिसमें 4 रीज़न की वजह से गैस्केट जलने के चांसेस होते हैं। हाई सीसी बाइक में, छोटी बाइक जैसे कि 100 सीसी बाइक है उसमें थोड़ा अलग रहता है कि आप उसमें कुछ भी कर दें, आप उसमें ज़्यादातर प्रॉब्लम नहीं आती। तो पहला होता है कि आपका जब बाइक ओवर हीट होकर चलती है बार बार तो ये गैस्केट कट जाता है। दूसरा होता है कि जब आप इंजन का काम कराते हैं उस समय मैकेनिक स्ट्रेट बोल्ट को उतने टॉर्क से टाइट नहीं करता, उस टाइम में ये गैस्केट प्रॉपर तरीके से टाइट नहीं होता और गैस्केट जल जाता है। तीसरी चीज़ की बात की जाए तो हाई सीसी की बाइक होती हैं जिसमें आप ओरिजिनल गैस्केट का यूज नहीं करते तो उसमें भी ये प्रॉब्लम आती है। और चौथा होता है कि आप बाइक में जब गैस्केट फिटिंग करते हैं उस समय आप बॉन्ड का यूज करते हैं। जैसे कि इस बाइक की बात की जाए तो इसमें सिर्फ गैस्केट जला है, तो सिर्फ इसमें ज़्यादातर बॉन्ड का यूज किया गया है, इसलिए इसका गैस्केट जला है। आज हम बताएंगे आपको कि ये गैस्केट किस तरीके से आप फिटिंग करेंगे तो उसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी ज़्यादातर। यहाँ पे इसका हेड का भी पूरे तरीके से क्लीन हो गया है, यहाँ सिलेंडर को भी प्रॉपर तरीके से ऐसे फेसिंग कर दी है ये। अब हम ऐसे करेंगे फिटिंग। तो फिटिंग करने के लिए यहाँ पे आपको नीचे के साइड में पैकिंग लेना है, तो इस पैकिंग में आपको बॉन्ड नहीं लगाना। यहाँ पे हम टाइमिंग चेन को निकालेंगे इस तरीके से, और यहाँ आपका फिटिंग हो गया। यहाँ पे हमें 2 पिन डबल लगाना होगा, तो इस तरीके से इसमें पिन डबल ये लग जाएगा। यहाँ पे हम पिस्टन को हल्का सा ऐसे इसमें ऑयल डालेंगे ताकि लगाते समय आसानी जाए। और यहाँ सिलेंडर को फिटिंग करेंगे, चेन को अंदर से डालेंगे और यहाँ पे पिस्टन को
इस तरीके से ये फिटिंग हो जाएगा। हमें सिलेंडर को नीचे दबा देना है। तो गैस्केट में सिंपल सा तरीका है, आपको ऑयल लेना है और यहाँ पे ऐसे ऑयल से पूरा हल्का हल्का ऐसा आपको ऑयल डालना है। इस तरीके से आपको बॉन्ड यूज नहीं करना है। ये हमारे उस्ताद जी का 4 व्हीलर का इंजन होता है, उसमें यही करते हैं वो इस तरीके से। और मैं भी हाई सीसी की जो बाइक होती हैं उसमें मैं गैस्केट इसी तरीके से फिटिंग करता हूँ। इससे होता क्या है, ये पेंटिंग यहाँ पे जो लेयर होती है ये फटता नहीं, क्योंकि स्टड को हम सिंगल सिंगल करके स्टड टाइट करते हैं। और मैन्युफैक्चर में होता क्या है, ये चारों स्टड एक साथ टाइट होते हैं। तो यहाँ पे एक आपका टाइमिंग गाइड रहेगा। इस तरीके से ये यहाँ फिटिंग हुआ। यहाँ पे है हमारे पास हेड, तो इसमें दूसरा पिन डाबल यहाँ लगा हुआ है और ये सीज हो गया है। और पहला पिन डाबल यहाँ पे है। मैं इस साइड से आऊँगा और टाइमिंग चेन को इस तरीके से आउट आपको ऊपर की साइड लेना है। और आपका ये हेड इस तरीके से आपको बैठा देनी है। यहाँ पे प्लास्टिक का हैमर से आपको पैकिंग देखने के बाद ऐसे ऊपर से हीट कर देना इस तरीके से। और हमारा हेड यहाँ पे क्लियर बैठ गया इस तरीके से। यहाँ पे देखेंगे तो ये टॉप है और ये वाला डॉट और ये वाला डॉट यहाँ पे सीधा सीधा आना चाहिए। इस तरीके से। और इसका टाइमिंग परफेक्ट आपको मैच कर लेना। ये यहाँ पे 12 नंबर का बोल्ट रहेगा इस तरीके से। यहाँ पे टॉप आ गया नीचे की साइड। यहाँ पे ये डॉट है कंपनी के थ्रू से ये, और यहाँ पे एक लाइन है, तो ये मैच हो गया। अब हमें इसका टेंशनर टाइट करना है। और हेड का इसका यहाँ पे टॉप कवर है तो इसमें पैकिंग नहीं होता, तो इसके लिए यहाँ पे आपको हल्का हल्का बॉन्ड का यूज करना होगा। तो इस तरीके से आप बॉन्ड लगाकर इसे टाइट कर लें। तो मैं ये बॉन्ड लगाकर इसे टाइट कर लेता हूँ। उसके बाद बाइक को हम करेंगे स्टार्ट। तो यहीं पे हमारी बाइक हो चुकी है रेडी और हम इसे स्टार्ट करके आपको साउंड सुनाएंगे। तो इस बाइक में साउंड क्लियर समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इसमें पीछे के साइड यहाँ पे एग्जॉस्ट लगा हुआ है। फिर भी हम एक बार ऐसे साउंड सुनाएंगे, स्टार्ट करेंगे हम। तो मैं इग्निशन ऑन करता हूँ और स्टार्ट करते हैं। तो प्रॉपर तरीके से स्टार्ट हो रही है बाइक। थोड़ा रेस लेंगे, मैं रेस करूँगा। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।